अबे देख यार, पैसेंजर्स ऐसे चिपके खड़े हैं जैसे फ्री का वाईफाई मिल रहा हो। और वो अंकल का फेस देख, ट्रेन 2 मिनट लेट क्या हुई, पूरी जिंदगी बर्बाद हो गई जैसे। पब्लिक को लगता है इंजन में सिर्फ हॉर्न बजाते हैं, इनको क्या पता यहाँ दिमक भी घिसना पड़ता है और पिछवाड़ा भी। ऊपर से बोलते हैं ट्रेन लेट क्यों है। भाई हम बंदर हैं, मजिशियन नहीं। छत्ती से बैठ जाओ वरना इंजन में आके बंदर बना देंगे।